بسم اللہ الرحمن الرحیم، پروگرام مارکیٹ و مسائل سے آپ کا میزبان رفیق انتاری حاضر ہے، اور آج ہمارا بڑا خاص پروگرام ہے ٹوریزم کے حوالے سے۔ اور جب کہا جاتا ہے نا کہ فبی ای اللہ ربکم ہاتھ کا زبان، کہ اللہ کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے، تو یہ پاکستان میں بے شمار نعمتیں ہیں، اور جس جگہ جس مقام پر جاؤ گے تو سبزہ ہی سبزہ۔ جب ہم سین کو پار کرتے ہیں تو یہاں پر تاریخی عمارتیں اور بڑے بڑے بزرگان دین کے مزارات ہیں۔ تو جب غیر ملکی جب ٹورس پر آتے ہیں اور ان جگہ کا دورہ کرتے ہیں تو بڑا خوش ہو کے جاتے ہیں، اور جب پاکستان سندھ سے باہر نکلتے ہیں اور جب پنجاب کی طرف جاتے ہیں، سرحد کی طرف جاتے ہیں، تو وہاں ہرا بھرا سبزہ دیکھ کے ان کے دل باغ باغ ہو جاتے ہیں، کیونکہ پاکستان میں جو ٹوریزم ہے یہ ایک بڑا زبردست سیاحت کا جو شعبہ ہے، پاکستان میں ایک بڑا زبردست جو ہے شعبہ ہے، اگر اس پر حکومت پاکستان توجہ دے تو اربوں روپے کی آمدنی کا ذریعہ ہے۔ مگر حکومت سیاحت کے شعبے پر کیوں نہیں توجہ دیتی؟ آج اسی حوالے سے ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہیں محمد عرفان، سی ای او گھومے پاکستان۔ یقیناً کتنا بڑا پیارا نام لیا، گھومو پاکستان، کہ پورا پاکستان گھومتا ہے۔ تو ہمارے ساتھ موجود ہیں عرفان۔ عرفان السلام علیکم۔ ہمارے ساتھ دوسرے جو مہمان ہیں وہ بڑے زبردست ہیں، اور کیونکہ جب وہ شہر بھر میں کوئی بھی ایسے واقعات ہو جائیں اور بات کرتے ہیں ہم بلڈرز کی یا کسی بھی کراچی میں صفائی ستھرائی کے حوالے سے، تو ایک نام آتا ہے احمد داؤد، یعنی کہ گلوبل فاؤنڈیشن کے یہ چیئرمین ہیں، اور ان سے بھی ہوگی بات آج ٹوریزم کے حوالے سے، کیونکہ یہ بھی پاکستان کے مختلف حصوں میں جاتے ہیں۔ احمد السلام علیکم۔ ہمارے پروگرام کا آغاز کرتے ہیں ہم محمد عرفان سے، کیونکہ گھومو پاکستان، اور یقینی طور پہ ہم سمجھ رہے ہیں کہ یہ ہمیں بھی پاکستان کی سیر کرائیں گے، کیونکہ مینار پاکستان ہے اور اس کے علاوہ داتا دربار ہے، پھر ہم چلتے ہیں اگر گلگت کی طرف تو وہاں بڑے خوبصورت نہریں بھی ہیں اور بڑے بڑے پہاڑ ہیں گرین، تو کیوں نہ احمد سے بات کریں، اور احمد کے ساتھ ہم بات کرتے ہیں محمد عرفان سے۔ عرفان السلام علیکم۔ وعلیکم۔ عرفان یہ بتائیے گا کہ آپ نے ٹوریزم پاکستان اور گھومو پاکستان کا نام رکھا ہے، تو آپ نے کتنے لوگوں کو اس وقت تک پاکستان میں جو ہے وہ ٹور کرایا، اور کیا کیا مشکلات کو سامنے پیش آئی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ انصاری صاحب، میں تقریباً 11 سال سے اس انڈسٹری سے وابستہ ہوں، اور 11 سالوں میں میں نے کچھ 1800 یا 1900 کے لگ بھگ لوگوں کو آج تک ٹریول کروایا ہے۔ اس میں کچھ لوگ باہر سے بھی آئے ہیں، کچھ لوگ پاکستان سے ہیں، زیادہ تر جو ٹورسٹ ہے وہ کراچی سے بہت زیادہ آتے ہیں۔ لوگ کراچی کے لوگ بہت زیادہ اس چیز کو پسند کرتے ہیں، کیونکہ برف دیکھنے کے لیے، گرینری دیکھنے کے لیے، جھیلیں دیکھنے کے لیے، واٹر فال دیکھنے کے لیے، یہ چیزیں بہت پاکستان کی طرف، آپ کے پی کے کی طرف آ جائیں، گلگت بلتستان چلے جائیں، سوات کی طرف آ جائیں، تو بہت ہی زبردست خوبصورتی ہے وہاں پہ، لوگ بہت زیادہ پسند کرتے ہیں۔ لیکن بات یہی ہے کہ پھر پاکستان پاکستان ہے، تو ایسی بہت ساری ایسی چیزیں ہیں۔ آپ بات شروع کریں کراچی سے، کراچی سے جو ٹریول کرتے ہیں لوگ، تین طرح کا ٹریول ہوتا ہے کراچی سے۔ ایک وہ لوگ ہیں جو اپنی گاڑیوں میں چلے جاتے ہیں یا بسز میں چلے جاتے ہیں، دوسرے وہ لوگ ہیں جو بائی ٹرین سفر کرتے ہیں۔ اب ٹرین کی طرف اگر آپ آ جائیں تو ٹرین میں آج کل کے حالات، آج کل کے معاملات، جو ایکسیڈنٹس بھی دیکھنے کو جو ملتے ہیں آج کل، اس سال میں جتنے ایکسیڈنٹس ہوئے ہیں ٹرین کے، آپ دیکھیں کتنے حادثے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ بزنس کلاس ٹرین، ٹرین میں لوگ سفر کرتے ہیں، اکانومی میں سفر کرتے ہیں، کیا کیا معاملے ہیں وہاں پہ، واش روم دیکھ لیں، واش روم کا تو سمجھ لیں کہ ایک ٹورزم انڈسٹری کا ایک بہت بڑا مسئلہ لے لیں، وہ چاہے آپ ٹرین میں لے لیں، چاہے آپ موٹر وے پہ لے لیں، چاہے آپ ہوٹلز میں لے لیں، یا ادروائز کسی بھی جگہ پہ چلے جائیں، تو یہ واش روم کا ٹورسٹ انڈسٹری میں سب سے بڑا جو مسئلہ ہے وہ واش روم کا ہے، کیونکہ لوگ کہیں بھی چلے جائیں وہ پہلی بات ان کی یہی ہوتی ہے سر واش روم ٹھیک نہیں ہے۔ تو سب سے پہلے میرا یہ کہنا ہے کہ حکومت کو سب سے پہلے واش روم پہ کام کرنا چاہیے، واش روم کم سے کم ہر جگہ پہ بہتر ہوں، روڈ پہ، موٹر وے پہ۔ اس کے علاوہ موٹر وے پہ آپ بات کریں، جو ٹول ٹیکس لیے جاتے ہیں ہم سے، ٹھیک ہے، جی ٹول ٹیکس لیے جاتے ہیں، ٹول اتنی، مطلب آپ اس کو سوچ نہیں سکتے نا، ٹول اتنا زیادہ لیا جا رہا ہے، حالانکہ سروس وہ نہیں دی جا رہی۔ دوسری آپ لگا لیں چالان، چالان کا تو کے پی کے انٹر ہونے کے بعد، مطلب وہ ایک عجیب بدماشی ہے، ایک نارمل چالان نہیں ہے، کس قسم کی بدماشی ہے؟ سو ایسا ہے کہ آپ کے پاس اگر چیزیں پوری بھی ہیں آپ کو پھر بھی چالان دینا پڑے گا، آپ کروا کے جاؤ۔ ان کا یہ ہے کہ آپ کرا کے جاؤ۔ میں نے کافی مرتبہ ایسے اتر اتر کے میں نے بات کی ہے، تو وہ کہہ رہے ہیں آپ بات نہ کریں، آپ چھوڑ دیں۔ اب ڈرائیور سے وہ مانگتے ہیں وہاں کا روڈ پرمٹ، وہ یہ کہتے ہیں کہ روڈ پرمٹ ملتا ہے ہمیں 1100 روپے کا، اگر ہمیں 11000 کا بھی وہ روڈ پرمٹ ملے ہم لے لیں گے، لیکن کوئی دینے والا ہو
तो क्या मतलब है कि ये हुकूमत देती नहीं या वफाकी हुकूमत है कि ये परमिशन नहीं देती रोड? नहीं, ये परमिशन नहीं देती। क्यों, वजह उसकी क्या? वो ये कहते हैं कि आप रोड परमिट बनाएं जाने से एक दिन पहले। अब आप खुद सोचें कि एक कोस्टर का ड्राइवर मतलब है, जाने से एक दिन पहले, एक दिन पहले, ये मतलब कौन सा रूल है? ये पता नहीं आज तक ना तो ड्राइवर समझ सके इस चीज़ को, ना तो आज तक 11 सालों में मुझे समझ आया है कि ये क्यों ऐसा क्यों हो रहा है। वो ये कहते हैं एक दिन जाने से पहले आपको हम एक हफ्ते का, 8 दिन का हम परमिट देंगे। अब जो ड्राइवर हजरात हैं, जो ट्रांसपोर्ट वाले हैं, वो ये कहते हैं कि यार हम लोग एक दिन पहले, जैसे मिसाल है आज मैं यहाँ बैठा हूँ आपके साथ, मुझे किसी की कॉल आती है, फॉर एग्जाम्पल मैं एक कोस्टर वाला हूँ या मैं एक ग्रैंड केबिन वाला हूँ या ड्राइवर हूँ, कोई भी एक्सवाइजेड हूँ, मुझे आज कॉल आती है कि सर सुबह हमें टूर पे जाना है। अब आप मुझे बताएं कि मैं सुबह अपने कस्टमर को लेने के लिए जाऊँ या मैं सुबह कोर्ट जाऊँ या जहाँ से ये परमिट इशू होता है मैं वहाँ जाके लाइन में लगूँ। वहाँ पे कुछ 500 बंदा वहाँ लाइन में लगा हुआ होता है और मिलता कितने दिन का है? 8 दिन का। कहाँ का मिलेगा? फॉर एग्जाम्पल एक बंदा, आप यहाँ से जैन बना के जा रहे हैं अपना पाकिस्तान टूर का, पाकिस्तान टूर ना, तो आप लाजमी सी बात है आप कश्मीर भी जाएंगे, आप गिलगित बल्तिस्तान भी जाएंगे, आप हुंजा भी जाएंगे, आप सवात की तरफ भी जाएंगे, आप स्कर्दू की तरफ भी जाएंगे, लेकिन जो परमिट दिया जाता है वो सिर्फ और सिर्फ 8 दिन के लिए दिया जाता है एक साइड का। इरफान आप बड़ी जबरदस्त बातें कर रहे हैं और आपकी बातों से दिल चाह रहा है कि हम भी पाकिस्तान की सैर करने निकले। हमारे साथ अहमद दाऊद मौजूद हैं। अहमद, आज आप प्रोग्राम में आए और यकीन तौर पर जब इनकी जो टूरिज्म आपने इनके साथ किया और साथ जब गए, तो आज हमने आपके प्रोग्राम में बुलाने का मकसद ये था कि आप ने इनके साथ टूर्स किया है, तो आपको कैसा लगा और इनके साथ आपको सर्विस कैसी मिली या मुश्किलात पैदा आई? अच्छा, सबसे पहले तो ये देखें, जो इरफान मैंने शुरुआत की कराची से, देखें जो कराची, सबसे पहले देखें हमने इनको ज्वाइन किया रावलपिंडी से, पिंडी से हमने अपना सफ़र तय किया और फिर हम बताते क्या हुआ। देखें कराची में जो इशूज़ है वो भाई की कराची से याद ही बात रह गई, जो मेन हब है कराची के मीशत का, जहाँ से 70% रेवेन्यू जनरेट होता है, जो टैक्स देता है तो पाकिस्तान चलता है। अब देखें हमने ट्रेन में सफ़र स्टार्ट किया तो सबसे पहले हमारा जहन तो ये बनता है कि यार ट्रेन टाइम पे लगेगी नहीं लगेगी। बाहर मुल्क में तो ऐसा होता है कि अगर 8 बजे ट्रेन आनी है तो वो 8 बजे ट्रेन पहुंचेगी। लोग अपनी घड़ियां ट्रेन के वक्त के मुताबिक चेक करते हैं, यार 8:05 हो रहा है इसका मतलब या तो हमारी घड़ी गलत है। तो अब निज़ाम तो इतना धर्म भरम है रेलवे का, कोई वक्त की पाबंदी नहीं है। ट्रेन की टिकट लेने के लिए जाओ, आपको तरह तरह की आजमाइशें नजर आएंगी कि भाई ये नहीं है, फला बंदा नहीं है, फला स्टाफ नहीं है, आपको चक्कर पे चक्कर कटवा देंगे लोग। फिर अब बंदा जब ट्रेन के अंदर सफ़र करना शुरू करता है तो सबसे पहले तो सबका जहन यही होता है कि अपना मोबाइल फ़ोन चार्ज है नहीं है, तो आप चार्जर के सॉकेट देखो तो खराब, दरवाजे देखो तो टूट फूट का शिकार है, खिड़कियाँ कहीं से खुली है, कहीं से डस्ट आ रही है, वॉशरूम तो खराब हर ट्रेन का ही है। सबसे बड़ा मसला ही वॉशरूम में पानी आ रहा है नहीं आ रहा, पानी भी नहीं आ रहा। अहमद, ये तो एक ट्रेन का हम सफर कर रहे हैं जो ये बड़ा इंजॉय सफर है हर चीज का, जो आपने इनको वहाँ ज्वाइन किया बिल्कुल टूरिज्म के हवाले से, तो इनकी सर्विस और इनके साथ आपका वक्त कैसा गुजरा? देखिए हमारा इनके साथ जो वक्त शुरू हुआ, हमने पिंडी से जब इनके साथ ट्रेवल करना शुरू किया तो होटल से लेकर लास्ट वापसी आने के होटल तक हमने हर जगह देखी, हर कुदरत के नज़ारे देखे और हर सहूलत से फ़ायदा उठाया। क्या सहूलत से? हमने ये टेंशन नहीं थी कि जब टूरिज्म पे लोग जाते हैं, पाकिस्तान टूर पर जाते हैं, लोगों को तजर्बा नहीं होता कि यार कौन सी होटल पे जाना चाहिए, रूम कितने का मिलेगा और फैसिलिटीज़ क्या होगी, गर्म पानी होगा नहीं होगा, ठंडा पानी होगा, लाइट होगी नहीं होगी, गीज़र होगा नहीं होगा, हीटर होगा नहीं होगा, ठंड होती है तो हीटर की ज़रूरत पड़ती है, वो होगा नहीं होगा, खाने पीने की क्या चीज़ होंगी। तो हमने इनके साथ सबसे अच्छी जो फैसिलिटीज़ देखी है कि हम यहाँ पर उतरे, हमारे लिए होटल का कमरा बेहतरीन किस्म का तैयार है, गर्म पानी हमारे को बेहतरीन किस्म का मिलेगा, हीटर तैयार मिलेगा, और सबसे बेहतरीन किस्म की बात यह कि इनके साथ टूर करने का कि हमने बाहर के खाने होटलों के नहीं खाए, इन्होंने अपने साथ एक बंदा रखा, वही होटल के अंदर बंदा खाना बना रहा है और हमें खिला रहा पिला रहा है। हमें ये भी टेंशन नहीं कि हमने कोई गलत चीज़ खा ली तो फूड पॉइजन हो जाएगा, क्योंकि वहाँ के असल में खाने भी ऐसे होते हैं कि हम डरते हैं खाते वक्त कि यार ऐसा नहीं कोई बीमारी हमारे के ले आ जाए। फिर अच्छा, इनको एक और तजर्बा ये है कि अक्सर लोग बेशतर जब ट्रेवल करते हैं पहाड़ पर चढ़ते हैं तो लोगों को तजर्बा नहीं है, लोग अपना पेट भर के खाना खा के जाते हैं, फिर इसके बाद ट्रेवल में सफर करते हैं वो उल्टियां करना स्टार्ट कर देते हैं। मतलब सफर ऐसा होता है, वो एक तफरी भी चल रही होती है, किसी को टेंशन। अच्छा, तजर्बा जिसको है ना उसके तो सफर करना चाहिए, तजर्बा नहीं है तो फायदा नहीं है, फिर आप 1,00,000 रुपए भी खर्च कर दो और 5 लाख भी खर्च दो तो इसका कोई फायदा नहीं है। अच्छा इरफान, दाऊद ने तो बड़ी जबरदस्त बात की है कि आपके साथ पिंडी से ज्वाइनिंग की, तो आज अपने प्रोग्रामिंग जो आपके साथ आया तो आपने कुछ इनको पैसे देके तारीफ तो नहीं करवानी थी? नहीं, ऐसा नहीं था, मुझे बड़ी जबरदस्त बातें कर रहे हैं आपके टूर टूरिज्म के बारे में। जी जी जी। अच्छा इरफान, ये बताइएगा कि आपने डोमेस्टिक
टूरिज्म के बारे में क्यों क्या? सर ये मेरा अल्हम्दुलिल्लाह इससे पहले एक कॉस्मेटिक का बिज़नेस था। अच्छा जी, तो मैं एक मर्तबा वहाँ घूमने गया था पाकिस्तान टूर पे, इसी तरह अपनी फैमिली के साथ गया था। तो फैमिली के साथ जब मैं गया था, मैंने इसी तरह एक कंपनी को ज्वाइन किया था। वो कंपनी के लोगों ने, मैं आपको बस क्या बताऊं कि सिर्फ और ट्रैवल ही ट्रैवल था। हम परेशान हो गए थे, मैंने आधा सफ़र मजबूरन अपना छोड़ दिया फैमिली के साथ। क्यों छोड़ा? कि यार सिर्फ सफ़र है, मतलब मैं उन जगह का, उन शहर को खास नाम नहीं लूँगा, उन कंपनीज़ का नाम नहीं लूँगा। मुझे ऐसा लग रहा है इन 11 सालों में, फिर मैंने देखा कि कुछ ऐसे लोग हैं जो एक मरतबा पाकिस्तान टूर पर गए, कुछ होटल से नंबर लिए, कुछ गाड़ियों से नंबर लिए, और वो डोमेस्टिक टूरिज़म अपना खोल के बैठ गए। ना उनके पास लाइसेंस है, लाइसेंस तो खैर लाइसेंस की क्या बात करें, फिर लाइसेंस की आते हैं थोड़ी देर, अगर आपकी आप इजाज़त दें तो मैं थोड़ा इस चीज़ की तरफ आता हूँ। सर लाइसेंस देखें तो डोमेस्टिक टूर का लाइसेंस है ही नहीं। मैं खुद 11 साल हो गए इस चीज़ को चला रहा हूँ। जब जब मैं लाइसेंस के लिए गया हूँ तो वहाँ से मुझे रिप्लाई मिला है कि यार डोमेस्टिक टूर का लाइसेंस नहीं है। मेरे भाई ये तो एक महकमा सयाहत यानी सिंध में एक वजारत है कल्चर एंड जो है वो सयाहत की, तो उन्हें तो यार आपको टूरिज्म के लिए जो है लाइसेंस देना चाहिए। सर उनके पास है ही नहीं है, वो कह रहे हैं आप ट्रैवल एजेंसी का लाइसेंस ले। वो असल में देखिए ट्रैवल एजेंसी का लाइसेंस तो दूर की बात है। अब इरफान भाई कह रहे हैं कि रोड परमिट लेने के लिए हमें एक दिन पहले फोन करना पड़ता है कि रोड परमिट है, यानी कि हमें जाना होगा तो एक दिन पहले बताएंगे हमको कि जाना है। कस्टमर तो किसी वक्त भी आ जाता है ना कि हमने यहाँ जाना है। अब आप कहीं जाना है आपको, मिसाल के तौर पर सिंध की आप बात कर रहे हैं, सिंध में तारीखी मकाम आते हैं, वो औलिया इकराम के मज़ार आते हैं, ऐसी जगह है कि जहाँ वाकई लोगों को दिखना चाहिए। और बाहर ममालिक से गैर मुल्क के लोग आते हैं, अंग्रेज आते हैं, इसकी वीडियो बनाते हैं और अपने फेसबुक पे, ट्विटर पे और इंस्टाग्राम पे डाल के जिनके मिलियंस में मिलियन फॉलोवर्स होते हैं उनको लाइव पब्लिक कर रही होती है लाखों की तादाद में। हम ये बातें कर रहे हैं तो एक दिन पहले तो कोई भी नहीं बताएगा रोड परमिट लेने के लिए। अब बंदा फोन करे भाई मुझे कल जाना है नारायण कहा की तरफ, तो अब एक दिन पहले वो बंदा जाएगा भाई अचानक फोन है पब्लिक उतर गई है, तो अब क्या करेंगे हम इसके ऊपर? तो लाइसेंस के ऊपर तो किसी भी किस्म का कोई काम नहीं है। आप असल और नकल की पहचान कर ही नहीं सकते, इतने बड़े बड़े मगरमच्छ काम करने वाले लोग हैं। असल में हर बंदे ने सोच लिया कि भाई लॉकडाउन हुआ, कोरोना आया, कोविड का इशू आया, लोगों ने अपना ट्रेवल का काम बंद कर दिया, बाहर मुल्क के वीजे मिलने नहीं, टिकटें मिली नहीं, फिर इसके पास सब है डोमेस्टिक की तरफ। अब डोमेस्टिक के ट्रेवल के अंदर जो लोग हैं टूरिज्म का काम करने वाले, उनको तजर्बा थोड़ी है इन चीज़ों का कि हमें किस वक्त कहाँ लेके जाना है। अच्छा एक बात तारीफ के साथ साथ, तो चले हो सकता है शायद मेरा नेक्स्ट टूर फ्री हो जाए ना, कि इरफान भाई को इतना भी तजर्बा है कि हम एक जगह पे बैठे हुए हैं तो हम बोले हमने स्नोफॉल देखनी है, बर्फबारी देखनी है, बच्चे देखने के भाई देखनी है। ठीक है इरफान, अहमद दाऊद जो साहब है ये लग रहा है कि टूरिज्म फोरम ये चला रहे हैं। नहीं नहीं, मैं इनकी इनकी बात बिल्कुल करूंगा और आपकी बात थोड़ी सी काटूंगा। असल में हुआ ये था, ये जो बताना चाह रहे हैं मेन, इनकी वाइफ और जो फैमिली थी इनकी पूरी, वो देखना चाह रहे थे बर्फ। अच्छा ठीक है। अच्छा बर्फ का ये सीन था कि हम जहाँ पे जा रहे थे बर्फ हम से सब थे जी जी जी, काफी काफी सारे लोग थे, ग्रुप था पूरा, तो वो पूरे ग्रुप का मुझसे ये डिमांड थी कि सर बर्फ दिखाएं। अब मैंने बोला यार बर्फ और बारिश ये हमारे हाथ में होती नहीं है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह 11 सालों से इन रूट्स पे घूम घूम के हर मौसम में हर तरह का मौसम मैंने देखा है। मैंने समझ लें कई ईदें जो हैं मैंने वहाँ पे की हैं, मैंने अपनी फैमिली के साथ। अच्छा अच्छा वकार, आपने एक बात कही थी कि बर्फ़ होती है और फिर बारिश होती है, तो जब बर्फ़ होती है तो जो फैमिली घूमने जाती है तो आते कहती है कि हमें गोला गंडा बनाने के लिए कलर दो, लकड़ी दो, कभी ऐसी बात आई? बिल्कुल बिल्कुल, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो साथ रूह अफ़ज़ा ले आते हैं, रूह अफ़ज़ा ले आते हैं वो बर्फ़ में डाल डाल के। वो इंशाल्लाह ताला अल्लाह ने चाहा तो मैं आगे की अपने कोई टूर की बर्फ़ की कोई आपको इंशाल्लाह वीडियो शेयर कर दूंगा, काफ़ी अच्छी अच्छी हैं। अच्छा सर मैं मेन जो आपने मुझसे मैं सवाल पूछा था पहले कि मैं इस शोबे में क्यों आया, ठीक है, मैंने क्यों ज्वाइन किया, तो मैं आप ये कह रहा था कि मेरी फैमिली के साथ मैंने अपनी मेरी वालदा मेरे वालिद हम सब साथ थे। जब हमने उनको ज्वाइन किया, उनसे पैकेज लिया, पैकेज लेके हम उनके साथ आगे बढ़े, वो 5 दिन का हमें करा रहे थे हुंजा का ट्रिप, हमें करा रहे थे 5 दिन का हुंजा का ट्रिप, जो एक बहुत बड़ा अभी एक इशू है। मैं काफ़ी ग्रुप में बात कर चुका हूँ, काफ़ी लोगों से इसके हवाले से मैं बात कर चुका हूँ कि यार अब 5 दिन का हुंजा का ट्रिप कैसे करा रहे हैं, बेशक वो लाहौर से है या बेशक वो इस्लामाबाद से है, लेकिन मैं अपने हवाले से आपसे कहूँ, मैं छोटा सा आपको इसकी मिसाल दूंगा, इस्लामाबाद से नारान तक का जो सफ़र है वो बनता है 8 घंटे का, क्लियर? नारान से जो हुंजा का सफ़र है वो पूरा बनता है 9 से 10 घंटे का, 9 से 10 घंटे का।
कुछ हजरात, कुछ कंपनी वाले ऐसे हैं जो डायरेक्ट लाहौर या इस्लामाबाद से लेके जा रहे हैं और वो रुकवा रहे हैं जिलास 19 घंटे 18 घंटे का कोस्टर में या ग्रैंड केबिन में वो सफ़र करा के जब वो बंदे को वहाँ उतारते हैं तो मतलब हर किसी का एक जहन है कि यार आइंदा पाकिस्तान टूर पे जाना ही नहीं है। अच्छा, अमल को कहा जा रहा है कि एक ब्रेक के लिए और हम चलते हैं छोटे से ब्रेक की तरफ, ब्रेक से वापस आएंगे, मोहम्मद इरफान और अहमद दाऊद से अपनी गुफ्तगू का सिलसिला जारी रखेंगे। हमारे साथ मोहम्मद इरफान से गुफ्तगू का सिलसिला जारी था और इरफान से एक बार फिर पूछेंगे। इरफान, कुछ सयाहत के बारे में कहा जा रहा है कि गैर मुल्की जब आते हैं पाकिस्तान तो बड़ा खुश होकर जाते हैं, क्या कहोगे? वो इसीलिए खुश होकर जाते हैं कि मैंने आपको इससे पहले भी आपको बताया कि पाकिस्तान से बाहर जो है वो चीज़ें आर्टिफिशियल हैं, वो बनाई हुई हैं उनकी, और हमारे पास जो पाकिस्तान में अल्हम्दुलिल्लाह एक नेचुरल चीज़ है अल्लाह पाक की दी हुई, जिस तरह आपने पहले फरमाया अभी यही आला रब्बी को मातु कसिबा, तो वाकई ही हमारे पाकिस्तान में वो खूबसूरती है, देखने वालों की निगाहें मतलब वो तसव्वुर नहीं कर पाते कि यार ऐसा भी हो सकता है। काफ़ी ऐसी चीज़ें आपने थोड़े टाइम पहले फेसबुक पे देखा होगा, रोजी गैम्ब्रियल या ऐसे नाम था बारह, एक अंग्रेज़ लड़की बाइक पे पूरा पाकिस्तान का उसने विजिट किया, वो सिंध भी गई, वो बलूचिस्तान भी गई, उसके बाद वो के पी गई, वो गिलगित बल्तिस्तान भी गई, वो सवाद भी घूमी, घूमने के बाद एंड में आपने देखा है उसने, जहाँ तक मेरी नॉलेज में है या जो मेरे फ्रेंड इंफॉर्मेशन है, उसने इस्लाम कबूल कर लिया, वो इस्लाम में आ गई, उसने बहुत इस चीज़ को प्रमोट किया अपने मुल्क में अपनी अपने लोगों को कि पाकिस्तान बहुत ही खूबसूरत है और बहुत ही ज़बरदस्त लोग हैं यहाँ के। हमारे साथ इस वक्त कार सिटी ताजिर इतिहाद के सदर अहमद पूनावाला लाइन पर मौजूद हैं और इरफान की गुफ्तगू का सिलसिला जारी था। अहमद, अस्सलाम वालेकुम। अहमद, ये बताइए कि आज मेरे साथ अहमद दाऊद और मोहम्मद इरफान बेटे मौजूद हैं स्टूडियो में और टूरिज्म के हवाले से बात कर रहे हैं, तो आप एक ताजिर रहनुमा और अभी थोड़े दिन पहले आपने भी टूरिज्म पे गए थे और वहाँ पाकिस्तान की हरियाली देखी थी, तो आप क्या कहोगे और टूरिज्म में किन किन मुश्किल है? देखिए, सबसे पहले तो मैं सबसे पहले मुबारकबाद की हकदार है ICPR, जिन्होंने बड़ा ज़बरदस्त वर्किंग किया, एक पाकिस्तान का पॉजिटिव इमेज दिया है, जो असल इमेज है पाकिस्तान का दुनिया में, जो नेगेटिव इमेज देने की कोशिश करते हैं हमारे दुश्मन। ICPR ने जो इमेज दिया है पूरी दुनिया में पाकिस्तान का, वो बड़ा पॉजिटिव इमेज दिया और ये बताया कि हमारे लोग जितना भी ये बात कर रहे थे कि जितना टूरिज्म डेवलप हुई है, जिस तरीके से लोग कोविड के अंदर आए हैं और कोविड के अंदर जिस तरीके से इनका अरबों रुपए का फायदा हुआ है, उस तरीके से डिलीवर नहीं कर पाए लोगों को, इसमें बहुत सारे लूप होल्स हैं जिस पे काम होने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। सर, हमारा तो कहा जा रहा है कि 13 से और 21 अगस्त तक तकरीबन 6 लाख से ज्यादा तैयार पाकिस्तान आए और देख के गए, तो क्या कहोगे? देखिए, मैं वही कहूँगा कि देखिए इस वक्त बहुत अच्छा मौका था, बड़ी ग्रैंड अपॉर्चुनिटी थी कि कोविड के दिनों में लोगों के पास कोई और ऑप्शन नहीं थे और लोग जो है वो डोमेस्टिक ट्रैवलिंग पे, यहाँ के लोकल भी लोग जो है वो ज़्यादातर जो बाहर ट्रैवलिंग करते हैं समर वेकेशन से बच्चों को लेके जाते हैं, ये ईद की छुट्टियों में जाते हैं बच्चों को लेके, तो वो डोमेस्टिक ट्रैवलिंग की उन्होंने और बहुत बड़े जो है ना रेवेन्यू जनरेट हुआ है इसके ऊपर। लेकिन अनफॉर्चुनेटली लोगों को जो लूप हो जाए उसके ऊपर जो है वो काम करने की ज़रूरत है। बहुत छोटी छोटी ऐसी चीज़ें हैं जिस पर अगर काम कर लिया जाए तो मुझे ऐसा लगता है कि ये ट्रैवल इंडस्ट्री जो है डोमेस्टिक वो इंक्रीज करेगी, लेकिन अगर उस पर काम नहीं किया गया तो आप देखेंगे जैसे इंशाल्लाह कोविड से हमारी जो है वो जान छूट जाती है तो फिर इस तरीके से ट्रैवलिंग नहीं होगी डोमेस्टिक। अच्छा, कहा जाता है कि सयाहत का जो शोभा है और इसके अंदर जो हमारे ये जो वजारत है वफाकी वजारत, वो हमारे प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब के पास है, तो बार बार कहा जा रहा है कि हम सयाहत के शोबे पर तवज्जो देंगे, तो क्या समझते हैं कि कुछ तवज्जो दी जा रही है, क्योंकि आप देखें दुनिया भर से लोग यहाँ सयाह आते हैं?
देखिए सर, ये वाला जो टूरिज्म की इंडस्ट्री है, तो जो मिनिस्ट्री है, ये वजीर आजम खुद देख रहे हैं, लेकिन फिर मैं कहूँगा कि बहुत सारे छोटे छोटे ऐसे लूप होल्स हैं कि जिसपे काम करने की ज़रूरत है। ये जो आपके साथ बैठे हुए हैं, जो ज़्यादा बेहतर आपको गाइड कर सकते हैं। मुझे सिर्फ इन लोगों से ये शिकायत है कि ये जो नॉमिनल से पैकेजेस देते हैं, उसके अंदर लोग जो जाते हैं उनको बड़ी शिकायतें रहती हैं। तो हमारे जो ट्रेवल एजेंट्स हैं उनको रिस्ट्रिक्ट करवाया जाए, और ऑथेंटिक ट्रेवल एजेंट कौन है इसके बारे में हमें पता होना चाहिए, हमारे लोगों को पता होना चाहिए, क्योंकि वहाँ जाके काफ़ी लोग परेशान होते हैं, उनको कमिटमेंट कुछ और की जाती है, और जब वहाँ जाते हैं तो उनके साथ कुछ और रवैया होता है। तो इसके ऊपर काम करने की भी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। हमारे ये जो हमारे साथ मौजूद हैं इरफान, ये तो कह रहे हैं कि इनकी जो जब टूरिज्म पे लेके जाते हैं लोग कराची से, तो इनके पास तो बड़ी ज़बरदस्त सहूलियात मुहैया हैं। देखिए, मैं सिर्फ इनके बारे में बात नहीं कर रहा, ऑल ओवर इनकी इंडस्ट्री के बारे में बात कर रहा हूँ कि इससे देखें इनको रिसर्च करने की बहुत ज्यादा जरूरत है। अहमद है अगर कुछ ये आपसे रजिस्टर्ड हो अहमद जाते कुछ के हैं अहमद तो हम अहमद कुछ जैसे कहना लोगों चाह को रहे हैं। पता होना चाहिए कि कौन लोग रजिस्टर्ड हैं, ताकि अगर ये हमें सर्विसेज नहीं देते या कहीं धोखा होता है तो हम इनके खिलाफ जो है वो आवाज उठा सकें या इनके खिलाफ कार्रवाई कर सकें। हमाद साहब, आप गए थे, आपने पाकिस्तान का दौरा किया है, गए थे आप पाकिस्तान विजिट पे? मैं अलहमदुल्ला बड़े शौक से पाकिस्तान का दौरा करता हूँ, और मैं आपको बताऊँ कि मैंने दुनिया घूमी है। अगर कंपेयर किया जाता है नॉर्दर्न एरिया से, तो मैंने स्विट्जरलैंड से ज़्यादा खूबसूरत जो है पाकिस्तान को पाया है, और मैं नॉर्दर्न एरिया का जाने का बड़ा शौकीन हूँ। तो मेरा तो हमेशा अच्छा एक्सपीरियंस रहता है। मैं आपसे फिर दोबारा कहूँगा, हमारे पास बहुत सारे हमारे बिजनेस कम्युनिटी के लोग हैं जो वहाँ जाते हैं और जाके काफ़ी ज़्यादा परेशान होते हैं वहाँ जाकर, जो अपने मतलब आपके तहत जाते हैं वो भी परेशान होते हैं, और जो ट्रैवल एजेंट के थ्रू जाते हैं वो भी परेशान होते हैं। अहमद, इसलिए ऐसा सिस्टम करना चाहिए कि रजिस्टर करना चाहिए आप लोगों की बॉडी को। हमारे हमारे साथ मौजूद हैं अहमद दाऊद, वो भी कुछ कहना चाह रहे हैं। जी जी बिल्कुल। हमारे में देखें, आप बात करें कि आपको मसाइल का सामना करना पड़ा और रजिस्टर करना चाहिए कहना चाहिए। देखें, सबसे पहली बात तो ये कि आप जिस टूर की बात कर रहे हैं, ट्रेवल एजेंसी की बात करें, वो लाखों रुपए देकर रजिस्टर्ड होते हैं और फिर इसके बाद वो मार्केट में अपना काम करना शुरू करते हैं। देखिए, हम ये तरबियत दे रहे हैं, हम लोगों को ये अवेयरनेस दे रहे हैं कि आप बाहर मुमाल जिस तरह जा रहे हैं, देखिए आप कह रहे हैं कि मैं दुनिया भर में सफ़र करता हूँ, अब लाखों रुपए देकर आप दुनिया भर में सफ़र कर रहे हैं। अब ये जब ट्रैवल डोमेस्टिक ट्रैवल है, उसमें आप पैसे दे क्या रहे हैं, पहले ये तो देखिए इसके पैकेजेस हैं क्या क्या। देखिए अहमद, मेरी बात गौर से सुनिएगा, मैं कह रहा हूँ कि मैं बड़ा सेटिस्फाइड होता हूँ जब भी जाता हूँ, लेकिन बहुत सारे हमारे लोग ऐसे हैं जो कि जाते हैं, खुद जाते हैं या किसी ट्रैवल एजेंट के थ्रू जाते हैं, तो उनको काफ़ी दुश्वारियाँ होती हैं। आपको पता है कि वहाँ जो पहाड़ी इलाके हैं, वहाँ के लोगों की लिटरेसी लेवल बहुत पीछे है। जबकि हुंजा वगैरह जैसी जगह जाते हैं तो वहाँ लोग का लिटरेसी लेवल थोड़ा अच्छा है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमारे जो पहाड़ी इलाके में लोग हैं वो उस तरीके से लोगों को एंटरटेन नहीं कर पाते। यहाँ जो लोकल डोमेस्टिक ट्रैवल एजेंट्स हैं उनकी परेशानी, अरबों रुपये का बिजनेस हो रहा है, अरबों रुपये का बिजनेस हो रहा है। आप कराची की ताजिर हैं और एक एसोसिएशन को रन करते हैं, प्रेजेंट करते हैं, क्या आप वहाँ पे काम नहीं कर सकते हैं? आप मतलब ये अरबों रुपए का बिजनेस है, वहाँ के लोगों को तो इतनी अवेयरनेस है भी नहीं। आप लोग जगह बनाएं, आप लोग फैसिलिटीज की बातें करें, आप लोग वहाँ जाके पब्लिक को फैसिलिटीज करें, और वहाँ पर जो मैं तो आपके चैनल के जो है उसके प्लेटफॉर्म से जो है वो ऑफर करूंगा, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान से, वजीर आजम से रिक्वेस्ट करूंगा कि कराची की ताजिर दुरादी को मौका दिया जाए, हमें को अपॉर्चुनिटी दी जाए, वहाँ इन्वेस्टमेंट करें। हमारे लोग इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, हमारे ही ताजिर जाके पूरी दुनिया में इन्वेस्टमेंट करते हैं, दुबई में जाके इन्वेस्टमेंट करते हैं, पूरी दुनिया में इन्वेस्टमेंट करते हैं। तो मैं तो समझता हूँ बड़ी ग्रेट अपॉर्चुनिटी अगर हमारे लोगों को अपने ही मुल्क में ऐसा कोई मौका दिया जाए। बहुत बहुत शुक्रिया अहमद आपका लाइन पर रहने का। हमारे साथ इस वक्त इरफान मौजूद है। इरफान, ये बताइएगा कि अहमद पूनावाला हमारे साथ लाइन पर मौजूद है, वो एक ताजिर रहनुमा है, उन्होंने जो बातें की आप उससे मुत्तफिक हैं? सर, मैं वही उस बात पे ही आऊँगा कि लोग बगैर एक्सपीरियंस के, बगैर कोई मालूमात के, बगैर किसी को हायर किए हुए, बगैर किसी को बुकिंग किए हुए वहाँ पहुँच जाते हैं। जैसे कि ऑनलाइन बहुत सारी वेबसाइट्स खुली हुई हैं, लेकिन उस वेबसाइट पे जो दिखाया जाता है एक्चुअली वो होता नहीं है वहाँ पे। वही वाली बात है कि हमारे जिस तरह हमाद भाई ने बताया कि वहाँ के लोग पहाड़ी लोग हैं, और पहाड़ी लोगों का फिर आप जानते हैं कि उनकी क्या क्या मेंटेलिटी है, क्या चीज़ें हैं। इनकी बात को मैं काट रहा हूँ। देखिए, पहली बात ये कि आप सबसे पहले तो ये देखें कि आप जा रहे हैं तो आप अपना पैकेज किस टाइप का यूज़ कर रहे हैं। देखें, एक लो कैटेगरी है, एक नॉर्मल कैटेगरी है, एक हाई कैटेगरी है। आप अपना बजट देखते हैं। लोग मिसाल के तौर पर एक होटल का रूम जो है वो 2000 से 3000 तक का मिलता है, तो एक 10,000 का मिलता है, एक 20 से 25,000 तक का भी मिलता है। उनसे में कई होटल्स ऐसे हैं जिनके रेट 40 से 45,000 रुपये हैं पर डे। तो अगर ये इतने पैसे ले रहे हैं, इतने में तो हमारे टूर हो जाते हैं, इतने में तो कराची से लेकर वो पाकिस्तान टूर। अच्छा अहमद, ये अपने इरफान ये बताइएगा कि आप जब टूर कराते हैं तो आप लोग कितने पैकेज में लेके जाते हैं? सर हमारा, आपकी क्या होटलों की रिहाइश का क्या सिलसिला होता है, जिस तरह की उन्होंने बताया कि 2000 से लेकर 25,000 रुपये तक की,
तो जब आप टूर्स पे लेके जाते हो कितने में कितना कम पैकेज होता है आपका? सर अल्हम्दुलिल्लाह हम मेरे पेजेस पे ये चीज़ें मेंशन है, अदर लोगों को शेयर करता रहता हूँ। हमारा पैकेज 20,000 रुपये का है। 20,000 रुपये का पैकेज कितने दिन का है? 20,000 रुपये का पैकेज है, 8 रातें और 9 दिन का। इस 20,000 रुपये में हम फूड भी दे रहे हैं, अच्छा हम होटल भी दे रहे हैं, हम ट्रांसपोर्ट भी दे रहे हैं, हम जिस जगह पे जीप यूज होती है वहाँ जीप भी दे रहे हैं, हम प्रोफेशनल टूर गाइड प्रोफेशनल तरीके से उनको टूर्स करवाते हैं, जगह के बारे में पूरी हिस्ट्री बताते हैं, सिर्फ 20,000 रुपये में। हाँ 20,000 रुपये का हमारा पैकेज है, तो हमारा पैकेज 1,20,000 रुपये का भी है। आप देखें मालदीव जाता है बंदा, दुबई जाता है। आप भी, आप 20,000 में लेके जाते तो कितनी जगह कितने मुकाम पे लेके जा रही है? 22 पॉइंट है। 20,000 में 22 पॉइंट पे लेके जा रहे हैं? बिल्कुल बिल्कुल, 20,000 में 22 पॉइंट है। हम स्टार्ट करते हैं इस्लामाबाद से, इस्लामाबाद के मुकम्मल प्लेसेस दिखाते हैं, इस्लामाबाद के बाद हम बालाकोट जाते हैं, बालाकोट से लेके शुगरान, शुगरान से लेके नारायण कागान के मुकम्मल प्लेसेस, उसके बाद गिलगित बल्तिस्तान के मुकम्मल प्लेसेस, चाइना बॉर्डर जो खुंजराब के नाम से मशहूर है, बहुत शौक रखते हैं लोग उसको देखने का। उससे पहले अताबाद झील आती है, अताबाद झील के ऊपर आपने देखा होगा बहुत ज़्यादा मार्केटिंग की गई है एक रिजॉर्ट की, जिसका व्यू मालदीव जैसा है। उसके जो रेट्स हैं वो स्टार्ट उसका जो कमरा है वो 35,000 रुपये का है एक नाइट का, तो वो भी पैकेज है। हमारे जो लोग हैं इलीट क्लास के जो लोग हैं वो आप देखें मालदीव चले जाते हैं वेकेशन पे, जैसा हमाद भाई ने अभी बताया, हमाद भाई जो बात कर रहे थे वेकेशन पे समर पे जाते हैं, तो कुछ लोग मालदीव चले जाते हैं, कुछ लोग कनाडा चले जाते हैं, कुछ लोग स्विट्जरलैंड चले जाते हैं, कुछ लोग दुबई चले जाते हैं। लेकिन अगर वो कंपेयर करें पाकिस्तान को, वहाँ वो खर्च करते हैं 1.5 से 2 लाख रुपए पर पर्सन 5 दिन का पैकेज, और यहाँ पे 10 दिन का पैकेज वो चाहते हैं 20 से 25 हज़ार का मिले, और फैसिलिटी हमें मिले कौन सी मिले जो हम मालदीव में VIP वाली। हमाद भाई अपनी जगह बिल्कुल राइट थे वो, लेकिन मैं थोड़ा सा करूंगा कि आप लाजमी सी बात है अगर 20,000 खर्च कर रहे हैं तो आप वो चीज़ ना करें जो आप 1,20,000 में रहकर आए, स्विट्जरलैंड में, दुबई में, मालदीव में, ओवरऑल कहीं आप रहकर आए, तो पाकिस्तान में भी ऐसी चीज़ें हैं। आप अगर खर्च करें 1,00,000 रुपये खर्च करें तो आपको इंशाल्लाह ताला, कोशिश हमारी तरफ से होती है कि हम ऐसी फैसिलिटी। इरफान क्या समझते हैं कि पाकिस्तान में ऐसी जगहें जो है कि जो 8 दिन में घूम जाते, ये तो इतना बड़ा जिस तरीके से बता रहे हैं तो पूरा महीना भी गुजर जाए तो आप तो नहीं घूम सकते? सर पाकिस्तान की जेब भी चाहिए अगर आपको पूरा पाकिस्तान घूमना चाहते। बिल्कुल बिल्कुल ऐसा ही है, लेकिन देखिए अल्हम्दुलिल्लाह एक रूट प्लान बनाया हुआ है हमने, एक रूट प्लान ये तो रूट प्लान बनाया। सब तक खूबसूरत जगह जब बंदा जाता है तो वह बड़ा इंजॉय करता है, ऐसी कौन सी जगह आपके ध्यान में? सर मेरे तकरीबन 11 साल हो गए मुझे, और मैंने हर जगह का विजिट जो है, जिस तरह कोई लेक सैफुल मुल्क ले लें, नारान के अदरवाइज जो प्लेसेस हैं, लेक सैफुल मुल्क को मैं तकरीबन 400-450 मरतबा जा चुका हूँ, जिसको लोग देखने की तमन्ना रखते हैं, परियों की झील जिसे कहा जाता है, ठीक है। तो पूरे मैं स्कर्दू भी गया हूँ, फेरी मेडोज भी देखा है, स्वाद भी देखा है, हर जगह देखने के बाद जो मेन मुझे जो अच्छी लगती है जगह और मेरे हिसाब से जहाँ बार बार जाने का दिल करता है वो है नारान और हुंजा। आपने बात की कि स्कर्दू भी प्रमोट किया गया वजा, वजा उसकी वजा। इस साल प्रमोट किया गया, उसकी वजह तो सर मुझे समझ नहीं आई, लेकिन जो फ्लाइट चलाई गई है PIA की तरफ से और बहुत ज़्यादा इसकी प्रमोशन की गई, बेहतर है स्कर्दू में, बेहतरीन पॉइंट है, अच्छा है स्कर्दू। लेकिन आप इसके अपोजिट थोड़ी देर के लिए देखें तो स्कर्दू का जो रास्ता है वो इंतहाई ख़राब रास्ता है, कई एक्सीडेंट्स होते हैं, लैंडस्लाइड होती है, और स्कर्दू से गिलगित तक का रास्ता 12 घंटे का है जो बहुत ही ख़तरनाक और कच्चा रास्ता है। अगर फ़्लाइट कैंसिल होती है, फ़्लाइट कैंसिल में भी मैं आपको बताऊं, फ़्लाइट कैंसिल का सिर्फ 5 मिनट पहले बताया जाता है आपकी फ़्लाइट कैंसिल हो गई। आप सोचें आपको ट्रैवल नहीं करना, आप 2-3 घंटे का ट्रैवल करने का अपना जहन रखते हैं, जो फ़्लाइट चलाई जा रही हैं, कराची से भी चला दी, मुल्तान से भी चला दी, लाहौर से भी चला दी, बेहतर है, बहुत अच्छी बात है, लेकिन ये चीज़ें लोगों के जहन में होना चाहिए। जो लोग स्कर्दू जाने की ख्वाहिश रखते हैं कि अगर आपकी फ़्लाइट कैंसिल हुई तो आप वहाँ पे इतने जलीलो ख्वार हो जाएंगे जिसके बारे में आप सोच नहीं सकते। आपको 18 घंटे 19 घंटे का कच्चे रास्ते पे ट्रैवल करके इस्लामाबाद आना पड़ेगा, उसके अलावा फ़्लाइट आपकी 3 दिन 4 दिन कभी 2 दिन कैंसिल हो जाती है। तो ये चीज़ सिर्फ मौसम ये पूछा जाए लोगों से, मौसम तो ये कौन पूछेगा, ये तो आप लोग पूछो, ट्रैवल आप लोग करते हैं, आप लोग जो ट्रैवल ट्रैवल कर रहे हैं। सर ये हमारा हुकूमत से मुतालबा है कि वो इस चीज़ पे रखें तो हम अपने मसाइल को उजागर करेंगे, आपके पास थोड़ी आते हैं। नहीं हमारे पास तो आए तो हम तो करेंगे, मगर आप लोग तो एक बाकायदा कारोबार करें टूरिज्म का, तो आप लोग की तो बाकायदा कोई यूनियन होगी, कोई टूरिज्म के हवाले से बातचीत होगी, सयाहत है, महकमा सयाहत है, आप उसको अपील कर सकते हो। देखिए मिनिस्ट्री लेवल से इस हवाले से हर मरतबा बातचीत की जाती है, अपने मसाइल का रोना धोना, जिस तरह सब करते हैं इस तरह हम भी मसाइल को
लेके चलते हैं कि भाई ये मसाइल है, लेकिन कोई सुनवाई होती नहीं है और कोई इस पर अमल दरामद करने के लिए तैयार नहीं है। शायद ऐसा महसूस हुआ ऊपर लेवल पे तो लोग कुछ शायद सोचते होंगे, लेकिन नीचे वाले सब माल बनाने में मसरूफ है कि अपनी जीवे गर्म करें। अच्छा एहसान जी बताया कि कोरोना वायरस आया और उसके बाद टूरिज्म इंडस्ट्री पर कितना नुकसान हुआ है? सर नुकसान तो जितना हुआ वो उसकी तो कोई भरपाई या कोई कैलकुलेशन आप नहीं लगा सकते, कितने लोग बेरोज़गार हुए, परेशान हुए। लेकिन उस कोरोना के बाद जो वही कह रहे ना, अल्लाह पाक ने हर किसी की एक रोज़ी लिख रखी है, वो उसको उस टाइम मिल जाएगी। चलते हैं एक छोटे से ब्रेक के साथ, ब्रेक से वापस आएंगे और दोनों मेहमानों से गुफ्तगू का सिलसिला जारी रखेंगे। ब्रेक पर जाने से पहले हमारी अहमद दाऊद और मोहम्मद इरफान से गुफ्तगू का सिलसिला जारी था और बड़ी ज़बरदस्त इंडियन टूरिज़्म के हवाले से बात की। और मेरा भी दिल चाह रहा कि जल्द से जल्द मैं प्रोग्राम ख़त्म करूं और इरफान के साथ जो टूरिज़्म के हवाले से इस्लामाबाद निकल जाऊं, क्योंकि इनका इस्लामाबाद जाना हो रहा है, तो वहाँ पर जाके इनके साथ मीनार पाकिस्तान लाहौर में देखेंगे, उसके बाद फैसल मस्जिद देखेंगे, उसके बाद मुख्तलिफ़ जगह पर हमें घूमने ज़रूर लेके जाएंगे, क्योंकि मेरा शौक भी है कश्मीर पॉइंट पर जाऊँ। मरी जाके जब कश्मीर पॉइंट पर जाऊंगा तो इरफान मेरे साथ होंगे। इरफान शक्ल तौर पर टूरिज्म की बात हो रही है, आप इतनी प्यारी प्यारी बातें कर रहे हो, दिल चाहता है फौरी तौर पर उठो और टूरिज्म के लिए निकल जाओ, थोड़ा सा हमारा भी दिमाग फ्रेश हो जाएगा। हम बात करते हैं पाकिस्तान की हुकूमत की। पाकिस्तान की कोशिश था हुकूमतों ने सयाहत के शोबे पर, मुझे लगता है कि कोई ऐसा काम नहीं किया, क्या कहोगे? बहुत ज़्यादा बातें तो हमने बहुत सारों की सुनी इस हवाले से हुकूमत में कि सियाहत पे ये कर रहे हैं, सियाहत पे वो किया जा रहा है, लेकिन मैं प्रैक्टिकल तौर पे इन चीज़ों में हूँ, मैं ट्रैवल करता हूँ, ट्रैवल करवाता हूँ, लेकिन इस चीज़ पे सही मायने में काम नहीं किया गया टूरिज़्म पे। अभी रिसेंट एक लैंडस्लाइड हुई थी, काफ़ी सारी उसकी न्यूज़ चैनल पे भी बताया गया, नारान और चिलास के दरमियान एक बहुत बड़ा हिस्सा है, तत्ता पानी कहते हैं उसे, पूरा साल वहाँ प्रॉब्लम रहती है, एक कच्चा है, हुकूमत को पता है, सबको पता है कि वहाँ पे बहुत हादसा होते रहते हैं। अभी 100 फीट का रोड वहाँ से गायब हो चुका था, कई हज़ारों की तादाद में वहाँ सियाह फंस चुके थे, कई गैर मुल्की भी थे, कई हमारे मुल्क से भी थे, कई जगहों से थे बहुत सारे लोग, क्योंकि वहाँ से आने का कोई और रास्ता नहीं है, सिर्फ एक ही रास्ता है, एक ही सड़क है। हुकूमत को चाहिए कि उसके ऊपर गौर करे, जब उस वहाँ लैंडस्लाइड या ऐसा कोई मामला होता है तो ये एक नोटिफिकेशन जारी करते हैं कि बराए मेहरबानी बारिशों के दौरान इस रोड से सफ़र ना करें। अब चाहे एक हफ़्ता बारिश चले, चाहे 10 दिन बारिश चले, तो आप कहाँ क्या लेके जा रहे हैं? आप समझते हैं 3 दिन 4 दिन में नारान ने 67 अरब रुपए का बिजनेस किया है, अभी 67 अरब रुपए का बिजनेस किया है, तमाम सोशल मीडिया पे ये चीज चली है कि 67 सिर्फ 3 दिन में। तो अगर 10 दिन के लिए हुंजा का रोड बंद कर दिया जाएगा, गिलगित का रोड बंद कर दिया जाएगा, आप सोचे कितना नुकसान हो रहा है, किसका हो रहा है, तो क्या ये वो रोड पक्का नहीं कर सकते? ऐसे कई मामलात हैं, कई रोड ऐसे हैं जहां पे ये शिकायत रही है। बाकी अल्लाह पाक बेहतर जानते हैं, अल्लाह पाक इनको नेक हिदायत दें, ये सियाहत पे काम करें। अच्छा वहाँ लूट मार का भी सिलसिला, काफी ऐसे लोग भी हैं जो हम देखते हैं कि हाँ, जब 10-12 दिन रोड बंद हो जाएंगे तो फिर वो जो लोग रह रहे हैं तो मतलब होगा फिर। असल में एक तो हमारा एक भाई इदारा पाकिस्तान आर्मी जो वहाँ पे मौजूद है, और उनके वो जब वहाँ पे मौजूद होते हैं तो कोई ऐसी किस्म का कोई वाकया पेश नहीं आता है। ये अल्लाह का शुक्र है कि हम जब वहाँ पे जाते हैं तो हमारा दिल मुतमईन होता है कि यार हमें यहाँ पे कोई हाथ लगाने वाला या हमें एक नुकसान पहुँचाने वाला कोई नहीं है। मैं आपकी बात, हमारी हिफाजत के लिए वहाँ पे चेक पोस्ट मैं आपकी बात काटूंगा। इस चीज़ को अहमद भाई शायद ओके करेंगे। ये टूर पे गए थे, ग्रुप ज्वाइन किया था इन्होंने हमारे साथ। अच्छा, तो उस ग्रुप पे इनके साथ एक हादसा हुआ था, आधा कुछ मैं बताऊंगा, आधा अहमद भाई बताएंगे। इनके एक वॉलेट इनका, ये बर्फ़ में, पूरा ग्रुप हमारा बर्फ़ में खेल रहा था, ये विंटर में आए थे, दो मेरे ख्याल से दो मरतबा आपका शायद विंटर में ही आना हुआ है,
विंटर में दो मरतबा इनका आना हुआ है, तो विंटर में ही आए थे, बर्फ में खेल रहे थे सवात में, ये इनकी फैमिली के साथ और अदरवाइज ग्रुप, इनका वॉलेट मिस हो गया था, बर्फ में इनका वॉलेट मिस हो गया। तो जब तो पैसे भी होंगे फिर तो वॉलेट में। खाली पैसों का इनका मसला नहीं था, पैसों का इन्होंने बोला कोई बात नहीं, लेकिन उसमें इनका NIC था और कुछ इंपॉर्टेंट इनके डॉक्यूमेंट्स थे। बहुत परेशान हुए, हर जगह पे ढूंढा, ढूंढते रहे, लेकिन वो चीज़ नहीं मिल सकी। तो अगले दिन क्या हुआ ये अहमद भाई खुद आपको बताएंगे। असल में हम जब वहाँ पे मौजूद थे तो हुआ ये कि हम इंजॉय कर रहे थे और अचानक से पता नहीं क्या हुआ, याद है कि यार कोई चीज़ लेनी है। जब हाथ रखा जेब की तरफ तो पर्स मौजूद नहीं था, तो बड़ी परेशानी कि यार शायद गाड़ी में रहेगी, और होटल में, होटल तक हम सफ़र करके चले गए 1 घंटे का, कि यार शायद होटल पे हो, लेकिन नहीं मिला। अब पैसों के साथ साथ शनाख्ती कार्ड ओरिजिनल, फिर डॉक्यूमेंट जो ओरिजिनल होते हैं आपको पता है, फिर हमारा कराची और ओरिजिनल चीज़ें यहाँ से निकलवाना कितना हमारे लिए अजियत है। तो ये सब चीज़ें गायब हो गए, मेरा यार लगता है अब नहीं मिलनी। अब यकीन करें सुबह शायद मैं, हमारी यहाँ खुली थी 10 बजे, लेकिन सुबह 7 बजे से मेरे पास अननोन नंबर से मिस कॉल आना शुरू हो गई, कॉल्स पे कॉल, कॉल पे 17-18 मिस कॉल लगी हुई है अलग अलग नंबर से। मैं परेशान हो गया कि सारे नंबर यहाँ के लगे हुए हैं, इस इलाके में जहाँ मौजूद है, वो सीरियल से पता चला। उसको एक नंबर पे फ़ोन किया मैंने, कहा जी बोले फ़ोन आया था, तो बोला वो आपका पर्स मिला है, वो हमने देखा कि कल वो घिरा हुआ था, तो हमने नंबर वंबर निकाला तो आपका विजिटिंग कार्ड था उसके अंदर, तो उन्होंने रब्ता कर लिया। अब यकीन करें उसमें से पैसे शनाते, वो बंदा मेरे को बोल रहा है कि भाई आप कहाँ पर है, मिला फुला मकाम पर मैं मौजूद, तो बोला अभी काम कर सकते हैं आप मेरे पास, दोबारा वहीं इस जगह पर आ जाए। अच्छा वो बंदा हम आप पहुँच गए 1 घंटे का, एज इट इज़ जो चीज़ें मेरी अंदर पर्स में मौजूद थी, 1 रुपया, 1 डॉक्यूमेंट, 1 पेपर, 1 कार्ड गायब नहीं हुआ। और उस शख्स से मैंने पूछा आप करते क्या हो, तो उसने बोला मैं यहाँ पर ना बच्चों को झूले झुलाता हूँ 10 रुपए 20 रुपए में। अच्छा वो झूला, वो झूला भी कैसा, ईमानदारी, वो झूला भी कैसा, वो एक दरख से इन्होंने बांधा हुआ है, वो और मतलब वो बंदा अगर मुश्किल से आप देखे 10 रुपए या 20 रुपए, ऐसे लोग भी हैं कि आप यकीन, आप समझ लीजिए जब ट्रेजर पे जाते हैं तो कुछ ईमानदार लोग भी हैं। जी बिल्कुल बिल्कुल, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत सारे ऐसे मामला में लोग मिले, वहाँ पे सोने की चेन तक गायब हो गई, बोला हमें मिली है, मिली, वो आके वापस देते हैं। अभी रिसेंट एक क्लाइंट आए थे, वो US से आए थे और उनका भी वॉलेट इसी तरह गुम हुआ, उन्होंने कहा कुछ मेरे US के इसमें कार्ड्स हैं, उनके तकरीबन कुछ 1.5 लाख रुपए थे उसमें, 1.5 लाख की अमाउंट थी। आप सोचें जारी साहब कि वो नेक्स्ट डे दोपहर के टाइम हमें कॉल आई है, इस कर्दू का वाकया है कि आपका वॉलेट फलां जगह से हमें मिला है, और उसके बाद हम रिटर्न आए 4 दिन के बाद, 4 दिन के बाद वो बंदा कहीं दूर था, दूर से फिर उसी जगह वो आया है, उसने पूरा वॉलेट उनको वापस किया है, उसमें 1.5 लाख रुपए थे उनके, बाकी सारे उनके उनकी चीज़ें थी, लेकिन उसमें से 1 रुपया उस बंदे ने अपना नहीं। अच्छा इरफान, हमारे प्रोग्राम का वक्त भी खत्म हो रहा है, तो क्या पैगाम देंगे सर? पैगाम मेरा यही है कि आप जब भी ट्रैवल करें तो अपनी गाड़ी में जो लोग ट्रैवल करना चाहते हैं उनके लिए ख़ास तौर से है, क्योंकि वो बहुत परेशान हो जाते हैं, उनको पता कुछ होता नहीं है वहाँ के बारे में, कुछ नेट पे सर्च करके चले जाते हैं, लेकिन आप जब भी ट्रैवल करें बराए मेहरबानी या तो किसी अच्छी कंपनी को अप्रोच करें उनके साथ ट्रैवल करें, या किसी से गाइडलाइन लेने उनके साथ ट्रैवल करें। हमारे अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छे अच्छे से पैकेजेस हमारे पेज पर मौजूद हैं, नंबर हमारे मौजूद हैं। सुबह अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह। अच्छा ये बताइएगा अहमद, उन्होंने तो अल्लाह हाफिज़ कह दिया, आप क्या कहेंगे पैगाम दिल्ली से? देखिए मैं तो पैगाम ये देना चाहता हूँ कि हमारे पाकिस्तान में जो नाज़रीन हमें देख रहे हैं उन्हें एक ही पैगाम है कि आप दुनिया भर के मोबाइल में सफ़र करने की ख्वाहिश रखते हैं कि हम यहाँ जाएँ वहाँ जाएँ, और आर्टिफिशियल देखने के लिए आप वहाँ पे लाखों रुपए खर्च करके वहाँ पर पहुँचते हैं, और देखकर आप लाखों रुपए खर्च करके वापसी आ जाते हैं। आप अपने ही मुल्क में अल्लाह ताला की हर नेमत मौजूद है, ऐसे ऐसे कुदरती मनाजर मौजूद हैं कि आपकी आंखें अगर जम गई तो वो हिल नहीं सकती, कि अल्लाह ने क्या निज़ाम रखा है कि आबशार ऊपर से आ रहे हैं, पहाड़ों से पानी निकल रहा है। तो मेरी यही गुजारिश है कि एक मरतबा पाकिस्तान टूर पर लाजमी जाए। हमारे साथ अहमद दाऊद मौजूद थे और ये ग्लोबल फाउंडेशन के चेयरमैन थे, और हमारे साथ जो दूसरे मेहमान थे टूरिज़म यानी घूमो पाकिस्तान के CEO मोहम्मद इरफान, इन दोनों बड़ी ज़बरदस्त बात की है टूरिज़म के हवाले से, और पाकिस्तान में जो खूबसूरती है वो दुनिया के किसी ममालिक में नहीं है, क्योंकि वो कहा जा रहा ऑफिशियल जो है इस तरीके से, अगर हम कहें पाकिस्तान एक ग्रीन मुल्क है, पाकिस्तान मोहब्बत करने वाला मुल्क है, और पाकिस्तान में अभी जो मिसाल दी कि एक पर्स खोया और वो मिल गया, तो यकीनी तौर पर जो पाकिस्तान है उस पाकिस्तान का नाम जो परचम है वो सब दिलाली परचम है, और पाकिस्तान जो वजूद में आया ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह के नाम पर, और यकीन पर जो हमने शुरू में पढ़ी थी आया 27वें पारे की फबिया रबी को माँ तो करतेबान कि अल्लाह की कौन कौन सी नेमतों को जुटलाओगे ग्रीन पाकिस्तान के साथ। आप यकीनी तौर पर पाकिस्तान की सैर करें और टूरिज़म घूमो पाकिस्तान के साथ जाइए। आपके मेज़बान रफ़ीक अंसारी को मार्केट मसाइल से इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।